আজকে আমরা বসিরহাট টাউন হলে আমাদের হাদিয়া মডেল স্কুল বা কেরালা মডেল নামে যারা পরিচিত এই সমস্ত স্কুলগুলো পরিচালনা করবার জন্য ঠিক সেই সাথে সাথে প্রত্যেকটা বড় একটা কমিটি আছে তারা কাজ করে রিজোনাল গ্রাফ কমিটিগুলোকে নিয়েই একটা মাদা কমিটি তৈরি করা আছে তারাও কাজ করে সব মিলিয়ে সুন্দরভাবে পরিচালিত হচ্ছে আমরা এখন চেষ্টা করছি না 24 বকারা একটা হল ফেডারেশন কর্তৃপক্ষ বরাবর চলুন তো সেই হিসাবে এই মহল্লা ফেডারেশন কমিটি বিভিন্ন কর্মকর্তাদের মধ্য থেকে যাদেরকে বাছাই করে নেওয়া হয়েছে তারা সবাই এখানে আছেন তার মানে আপনারা দেখবেন সঠিক কিছুরাই আছে কারণ বিভিন্ন দায়িত্বশীল ব্যক্তিদেরকে আমরা ভাগ দেব তার দরে মহল্লা ফেডারেশন একটা গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করতে তারা ধীরে ধীরে ব্লক ওয়াইজ মহল্লা কমিটি গঠন করবে পরবর্তীতে পঞ্চায়েত ওয়াইজ মহল্লা কমিটি গঠন করবে আর গ্রাম্য মহল্লা কমিটি তো অবশ্যই আছে তো আলহামদুলিল্লাহ আজকে দীর্ঘ প্রায় এগারো বছর ধরে যারা হজরত মৌলানা মাসুরুদ আলি সাহেব তিনি এখানে থেকে এখানকার শিক্ষা ব্যবস্থার উন্নয়নে যে সমস্ত কর্মকাণ্ড করছেন আজকে তারই ভিত্তিতে তাওয়াউন অর্থাৎ যা এই হেডলাইনে আমরা যে মিটিংটা আছে এখানে সুসম্পন্ন করলাম এখানে উল্লেখযোগ্য দুটো দিক একটা হলো মহল্লা ফেডারেশন কমিটি গঠন আর একটা হলো আমাদেরকে স্বনির্ভর হয়ে নিজেরা নিজেদের পায় দাঁড়াতে ইনশাআল্লাহ আমরা সবাই শপথ নিয়েছি সেই মতে আমরা ধীরে ধীরে পা বাড়াবো তো মুসল ভাইকে বাস নিজে ইয়ে জানা চাহতা হুম ইস মহল্লা কমিটি মহল্লা ফেডারেশন কমিটি ইসকা কাম কে হোগি ইসকে বারে মে থোড়া ডিসকাস वह अहमद ला ऐसे हजूर ने बताया जैसे हम लोग तो सब लोग तो एजुकेशन एजुकेशन का जो अहमियत या इम्पोर्टेंट सब लोग तो जानते हैं लेकिन फॉर्मल एजुकेशन या स्कूल एजुकेशन हमको तो मिलने के लिए हमारा सरकार की तरफ से बहुत सारे फैसिलिटीज या बहुत सारे स्कीम्स हम लोग का अवेलेबल है लेकिन फॉर्मल एजुकेशन जैसे ही एक इम्पॉर्टेंट है मॉरल एजुकेशन धार्मिक धार्मिक जो शिक्षा, तो धार्मिक धर्म शिक्षा जितना इम्पोर्टेंट है क्योंकि धर्म शिक्षा से या मॉरल एजुकेशन से हर इंसान अपना जो कल्चर बनाते हैं इंसान कल्चर बनाते हैं उससे हमारा सोसाइटी का डेवलपमेंट होता है तो हमारा जो जमानत के साथ हाथिया पिछले कुछ सालों से यही एजुकेशन हंड्रेड परसेंटेज हमारा जो कम्युनिटी को मॉरल एजुकेशन देने के लिए कोशिश कर रहे हैं इसकी जिम्मेदारी इसके जिम्मेदारी कोई एक इंस्टीट्यूशन का नहीं होता है इसका जिम्मेदारी हर विलेज का अपने विलेज लोगों का जिम्मेदारी है अपना परिवार का जिम्मेदारी है सब लोगों को शिक्का देना तो इसीलिए एक एक विलेज एक एक मोहल्ला अपने मोहल्ला में अपने विलेज में इस मॉरल एजुकेशन देने के लिए हर मोहल्ला में हम लोग हाथिया मॉरल स्कूल नाम पे मॉरल स्कूल चला रहे तो इस, इस हम लोग मेनली ट्वेंटी फोर परगना में अभी इधर फोकस कर रहे हैं तो ऐसे एक तो मोहल्ला को हर मोहल्ला को एक कोऑर्डिनेट करने, को, को तो को करने के लिए एक प्लेटफॉर्म हर मोहल्ला को हर मोहल्ला को अलग अलग कमेटी है ये सारे कमेटी को कोऑर्डिनेट करने के लिए एक प्लेटफॉर्म हम लोग अभी बना रहे हैं ये है सुनी मोहल्ला फेडरेशन मोहल्ला फेडरेशन हमारा रीजनल मोहल्ला फेडरेशन ये मोहल्ला फेडरेशन का अंदर हर विलेज का या हर एरिया का जो कमेटी का रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे ये के थ्रू तुर। बाकी डिस्ट्रिक्ट लेवल ब्लॉक लेवल पंचायत लेवल और विलेज लेवल में इंशाल्लाह एक एक विलेज का कैसे काम होना है इसका एक पॉलिसी बनाएंगे इसका एक प्लान बनाएंगे वैसे है एक इंप्लीमेंटेशन इंशाल्लाह इस एक एग्जीक्यूटिव कमेटी या मोहल्ला फेडरेशन का रीजनल कमेटी के तरफ से इंशाल्लाह थोड़ी सी बना के देंगे तो ये सारे हमारा जो 24 परगनास में जितना मामला है मोहल्ला कमेटी है सब कमेटी को कोऑर्डिनेट करने के लिए आई एक मोहल्ला फेडरेशन प्रीचरन मोहल्ला फेडरेशन कमेटी इधर बनाया इंशाल्लाह इस कमेटी का काम बाकी मोहल्ला का कोऑर्डिनेट करके बाकी काम आगे बढ़ाने के लिए होगा इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमारा सारे काम को कबूल फरमाए वा आखिर वाले तकुल्ला हु बिल्लाहि अलैहि वसल्लम अलैकुम व रहमतुल्लाहि